अगर आपको सुबह उठते ही बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, छींकों के साथ-साथ नाक से पानी बहने लगता है, आँखों में ख़ारिश हो जाती है और आपका लगभग 1 डेढ़ घंटे तक बुरा हाल रहता है। आपको नेज़ल पॉलिप की समस्या भी है साथ-साथ और एलर्जिक राइनाइटिस भी है। तो ऐसे केसेज़ में होम्योपैथी की मेडिसिन लेमना माइनर मदर टिंक्चर एक्सीलेंट रिज़ल्ट देता है। लेमना माइनर आप 15-15 बूंद आधे कप पानी में डालकर ले सकते हो दिन में 3 बार। जितना हो सके होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी कंसल्टेशन बुक करवा सकते हैं।